वीडियो में बात करेंगे दोस्तों, अगर आपके बाइक का जो टंकी ढक्कन होता है, देख सकते हैं स्प्लेंडर बाइक है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है इस तरह से। देखो, अगर इस तरह से आवाज़ करना है आपको, करना क्या, दे सकते हैं आप वीडियो देखना दोस्तों। इसी ढक्कन को खोलना इस तरीके से चाबी लगा के। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लॉक होता है, ये वाला देख सकते हैं आप। इसका मुंह जो होता है, ये मुंह फैल जाता है, इसलिए ये ढक्कन इसमें पिले आ जाती है, इसलिए ढक्कन आवाज़ करता है। तो देख सकते हैं, इसे मैं सही करके दिखा रहा हूँ आपको। तो दोस्तों बहुत लोग क्या करते हैं, ढक्कन को चेंज करवा लेते हैं, पर दोस्तों चेंज करवाने पर आवाज़ तो बंद हो जाती है, पर पैसे लग जाते हैं। पर देख सकते हैं इसमें पैसा नहीं लगेगा, ये देखें। इसे मैंने थोड़ा चोट मार दी, बैठ के देख सकते हैं आप। अब बिल्कुल आवाज़ नहीं आएगी, देख सकते हैं। नहीं तो गड्ढे में जाती बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है और बहुत बुरी लगती है दोस्तों। वीडियो में कुछ जानकारी मिली, वीडियो लाइक करें, शेयर।